दोस्तों, कुछ सुंदर चीज़ें जानलेवा होती है, जैसे कि यह जहरीले मेंढक पॉइजन डार्ट फ्रॉग। ये नाम आप में से कई लोगों ने पहली बार सुना होगा। ये एक छोटा सा रंगीन मेंढक दुनिया का सबसे जहरीला जीवों में से एक माना जाता है। यह मेंढक अपने शरीर से एक प्रकार का जहर निकालता है जो किसी भी जीव को मारने के लिए काफ़ी होता है। इनकी चमकीली रंगत यह संकेत देती है कि वे काफ़ी जहरीले होते हैं। हालांकि यह मेंढक किसी और मारने के लिए नहीं बल्कि अपनी रक्षा के लिए जहर का उपयोग करता है, इसलिए आप इनसे दूरी बनाए रखें, उसमें ही आपका फ़ायदा। हालांकि इसके जहर से आपकी मौत नहीं होगी, लेकिन आप अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा लें।